محمد وآل محمد صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. عن جعبر بن عبد الله ناصر أن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه قال سمعت فاطمة عنها قال داخل على أبي رسول الله في بعض اليوم فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجعد في وضع نزف فقلت له عزك بالله يبتغ من زف قال يا فاطمة أتيني بالقصايا وإني فقط إني بخي فتعات بالقصايا عني فاقتاد بي السراد وانزر إليه وإذا جاءتان خان عبد را في ليلتي تمامه يقمال خيف عما خانت الله شيد عز الله الحسن قد قبل وقال السلام عليك يعمو فقلت وعليك السلام يا خردني سماوتي فدي فقال يا مو إني أشام عندك ريحة طيبة كان ريحة جد رسول الله فقلنا ما إنك جد تحت القصة فقبل الأسان نحن القصة وقال السلام عليك يا جد يا رسول الله تزيلا داخل موقع تحت القصة فقال عليك السلام يا لادي يا صاحب زي أخذ ذلك فدخل معهم تحت القصة فعما قالت الله شيعته عز الله الحسن قد قبل وقال السلام عليك يا مو فقل عليك السلام يا لادي أخرت عني سماوتي فدي فقال إلي مو إني عشام عندك رية طيبة قال رية جد رسول الله صلى الله عليه فقلت نعم إنك جاد خاك تحت الكساء فعد إن الحسن نحن الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يوم اختر الله تزئل أن أقوم معكم تحت الكساء فقال عليك السلام يا أولادي أشفع أمتي قد زالك فدخل معهم تحت القصة اللهم صل على محمد فقبل عند ذلك أبا الحسن علي بن طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك والسلام يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشام عندك رية طيبة قال رية أخي بين عمي رسول الله فقل نعم أولادك تحت القصة فقبل علي نحن القصة وقال السلام عليك يا رسول الله تعزل نكون معكم تحت القصة قال له عليك السلام أخي وصياتي أخلتي يا سهلتي قد أزالك فدخل علي تحت القصة صلوات رحمة اللهم صل على محمد وعلى محمد
ثم تحت محن القصا وقل وسلام عليك يا عبده يا رسول الله تظل نقوم أقوم تحت القصا قال عليك وسلام يا بنتي وزعت قد ذلك قد قالت تحت القصا فلما قتم لنا جميعا تحت القصا أبي رسول الله وتعفي القصا وعم يبديه عين الله سماء وقال له إن حول أهل البيت وخياصتي وحامعتي لا أخون الله خيامخي ودامخ ودعيني ما إلى يمخ وضعيني ما يزانخم عنا حرام لمن حرام وإسلام لمن سلام وعد لمن عادهم محيب لمن عابهم إنهم مني وعنا منهم فاجعل صلواتك بركاتك ورحمتك غفور عنك رزوانك لا على إخي عذاب أنهم رساتهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد وقال الله عز وجل يا مولاي ختي يا سخون سماوات ما خلقت سماء ما بنيت وعلى هذا ما حدث وعلى خيم منير وعلى شمس مضيئة وعلى فلك يدي وعلى بحر يجي وعلى فلك يسير إلا في محبة أولى الخمسة الذين عم تحت القصا فقال أمين جبريل يا ربي من تحت القصا فقال هذا جاء لكم عيل البيت نبوءة ما دون رسالته أم فاتمة وبحب علها بينها فقال جبريل يا ربي تظل عين البيت إلا الأرض لا يكون معكم صديشا فقال الله نعم أما قد ذلك فعبى الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله علي يا علا يكرك السلام يا سكا بطعات والإكرام يقول لك وزعتي وجعل إني ما خلقت سماء ما بنيت وعلى زم حدثا وعلى خم منيرا وعلى شمس مضيئة وعلى فلك يعدير وعلى بحر يجير وعلى فلك يسير إلا لجعلكم معبتكم وخزيل عين داخل ما أقوم وعلى تزيل الله يا رسول الله فقال رسول الله عليك والسلام يا أمين وعلى إنه نعم قد ذلك قد قال جبريل معنا تحت القصا فقال إلا بإن الله قد عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رسى أهل البيت طاهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد يا علي يا علي يا ربي يا رسول الله أخرى
وعني ما صنع هذا تحت القصى من فضل عند الله فخال نبي والذي بعثني بالحق نبي واستفعني برسالته نجي ما زخرنا خبرنا هذا في محفل من محفل عيل العرز في جميع من شعيتنا محب علا نزل عليكم رحمة وفات بخي ملائكة واستغفر لهم إلا أن يتفرغوا فقال على عز الله وزنا شعيتنا رب الأخبة فقال نبيع سنعيا علي والذي بعصيني بالحق نبي استبعيني برسالته نزي ما زخرنا خبرنا حاز في محفل من محفل عيل الأرض في جميع من شعيتنا محبنا فحم محموم إلا فرج الله همه وعلى مغموم إلا وشاف الله غمه وعلى طالب حاجتي إلا خز الله حاجته فخال ولي إذا الله فازنا سعيدنا خذلك شعيتنا فأزود في الدنيا والآخرة رب القاب اللهم صل على محمد وعلى محمد حجان سبحانه باغاز باقاعدہ تلاوت قرآن پاک سے ہو چکا ہے ہمیں سوز پانی کے لیے جناب امر جون پوری صاحب ان کے ہمنوا سے گزارش کر رہا ہوں ہمیں سوز پانی کو فرائض انجام دیں گے جناب امر جون پوری صاحب ان کے ہمنوا माइक को मुझे सटा रहे चलो हाँ बैठ यहाँ बैठ जाओ बड़ा बैठ कर नहीं नीचे नीचे बैठो हाँ यहीं बैठो तो क्या रख लो جو حضرات باہر تشریف فرما ہیں ان سے بس ادب گزارش ہے کہ وہ فرش اعظم تشریف لائیں تاکہ سوز خوانی کا آغاز کیا جا سکے صلوات پڑھ بر محمد و آل محمد پر اللہم صلی علی محمد و آل جو ہے
फलक एहतशाम ज़ैनब का इमाम ने भी किया तो
मैं ठिकाने लगा बदन तमा मेरा बरछियों से घायल है छोटे संभल न मुश्किल है हुसैन घो हजरत इमाम सज्जाद के हवाले से सलाम के चंद शेर मैं आप सभी के समातों के हवाले पेश करने जा रहा हूं। जहां जहां भी हजरात तशरीफ़ फरमा हैं एक एक शेर पे ख़ास तौर पे तवज्जो का तालीम हो बतौर ख़ास समात करें। जंजीर रह गए ना तो झनकार रह गए जंजीर रह गए ना तो झनकार झनकार रह गए जंजीर रह गए ना तो झनकार रह गए आबिद की कायनात में सरकार अबैत कसर कुचल दिया आबिद ने इस तरह बैत कसर कुचल दिया आबिद ने इस तरह ताहश इनकार रह गए जंजीर रह गए न तो झनकार रह गए कि तुझको तबाह हो न था दुनिया यज़ीद तुझको तबाह हो न था दुनिया से यज़ीद बेकार तेरी नास्ती बेकार
सरकार रह गए जंजीर रह गए ना तो झनकार रह गए एक ना दवान तोड़ दिया ज़ुल्म का गुरूर एक ना दवान तोड़ दिया ज़ुल्म का गुरूर ये बात बन के सुर्खिये अखबार रह गए जंजीर रह गए ना तो झनकार रह गए सज्जाद नातवान तुझे से इज्जते शहे अबरार रह गए जंजीर रह गए न तो जानकार सज्जाद उम्र भर इस तरहरों सैयद सज्जाद उम्र भर तनवीर आश्क बर सर रुखसार रह झनकार रह गए कि भरता था दाश्त आश्कों से रोते थे इस कदर भरता था दाश्त आश्कों से रोते अंबार रह गए जंजीर रह गए न तो झनकार रह गए गम से कलेजा फट गया आबिद का कैद में गम से कलेजा फट गया आबिद का कैद में जब कैद में हुसैन की गम खार रह गए जंजीर रह झनकार रह गए निकले कैद शाम से आबिद कुछ इस तरह निकले कैद शाम से आबिद
इशरत जहां में सैयद सज्जाद के तुफैल, इशरत जहां में सैयद सज्जाद के तुफैल, बुनियाद दे दे मुख्तार ले गए जंजीर रह गए न तो जानकार रह गए जंजीर। फातिहा। जब शाम के करीब हरम का गुजर हुआ, जब शाम के करीब हरम का गुजर हुआ, सरदार फौज शाम रावा बेशतर हुआ, दरबार में यजीद के दाखिल उमर हुआ, शिद्दत से शाद हाकिम बेदाद गए हुआ, शिद्दत से शाद हाकिम बेदाद गए हुआ, बोला उमर की आज अजब दिन है, ईद का आता है सर कटा हुआ शाह शहीद का, आता है सर कटा हुआ शाह शहीद का, इब्ने माविया ने सुना जब ये माजरा, मारे खुशी के तख्त से वो उठ खड़ा हुआ, अपने गले से उसने उमर को लगा लिया, बोला के मुल्क रे तुझे मैंने अता किया, बोला के मुल्क रे तुझे मैंने अता किया, रखना जो सल्तनत मिटा दिया, तूने निशान
ने अहमद जहरा मिटा दिया, ये कह चुका जो हाकिम मर दूध बद गोहर। बोला उमर से जंग का अब तो बयान कर, बोला उमर के तूल है वो हाल सर बसर। फिलहाल जैसे ये मोख्तसर, फिलहाल अर्ज़ करता हूँ तो जैसे ये मोख्तसर। सज्जाद के सिवा कोई बाकी रहा नहीं, मरने हुसैन को पानी दिया नहीं। सज्जाद को जो बाप का वासर नजर पड़ा, तस्लीम को पेदर की मातक जो गया, फिर अपने दो बांधे जोड़ कर कार, कब तक करोगे कैद से बीमार को रे, कब तक करोगे कैद से बीमार को रे। तो के गिरा हिम्मत ये थे जनाब अमन जौनपुरी साहब जो कि सुस्कानी को फराज अंजाम दे रहे थे। पेशवानी करने के लिए जनाब एबाद जौनपुरी साहब, जनाब शहरियार जौनपुरी साहब, बारगाह इमाम में मंजूम नजाना अकीदत पेश करेंगे। एक मतलब दो तीन से समाज पढ़ना, उसके बाद एबाद जौनपुरी साहब पेशवानी को फराज अंजाम देंगे कि जाम पर जाम पिया फिर भी मुसलमान रहे, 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 जहर मामों को दिया फिर भी मुसलमान रहे, जहर मामों को दिया फिर भी मुसलमान रहे। ए बात भाई सुनिएगा कि जाम पर जाम पिया फिर भी मुसलमान रहे, जाम पर जाम पिया फिर भी मुसलमान रहे, जहर मामों को दिया फिर भी मुसलमान रहे। है यही दीन तो इस दीन से तौबा नबुवत पे किया फिर भी मुसलमान रहे, सत नबुवत पे किया फिर भी मुसलमान रहे। यूं छोड़ दो लगाना तुम कान अंधेरे में, यूं छोड़ दो लगाना तुम कान अंधेरे में, पूरा कभी ना होगा अरमान अंधेरे में, यूं छोड़ दो लगाना तुम कान अंधेरे में, पूरा कभी ना होगा अरमान अंधेरे में। और जन्नत ना मिल सकेगी बिन आले मोहम्मद के, जन्नत ना मिल सकेगी बिन आले मोहम्मद के, फिर तेरा हो जला के लोबान अंधेरे में।
ऐसे चार मिसों के साथ मैं गुजारिश करूँ जनाब शहरयार जौनपुरी साहब से कि वह कलाम को पेश करें। बाबा जी मुल्ला नारे सलाम नजरात चार मिसरे तरह खास समाप्त करेंगे। अजान कसरे यजीदी में क्या हुई आबिद यजीदी में क्या हुई आबिद तुम्हारी फतह का ऐलान कर गई आबिद तुम्हारी फतह का ऐलान कर गई आबिद। और तीसरा चौथा मिसरा समाप्त करें हजरत। फकत उसी की इबादत कबूल होती है फकत उसी की इबादत कबूल होती है मिली है रहे बरी जिसको भी आपकी आबिद मिली है रहे बरी जिसको भी आपकी आबिद। बाबा से बोले नारे सलवात नजरात चार मिसरा और खास समाप्त करें। हसरत नहीं के ऐशे मौला नसीब हो हसरत नहीं के ऐशे मौला नसीब हो हमको दरे हुसैन का सजदा नसीब हो हमको दरे हुसैन का सजदा नसीब हो और दुनिया में बस हुसैन ही एक ऐसी जात है दुनिया में बस हुसैन ही एक ऐसी जात है जो शम मगुल करे तो उजाला नसीब हो जो शम्मा गुल करे तो उजाला नसीब हो। ये थे जनाब शहरयार जौनपुरी साहब। अब जनाब इबाद जौनपुरी साहब को बुलाने के लिए एक मिसरा एक से समाज पवाने की नातवानी में भी बाधे कर बला सज्जाद ने नातवानी में भी बाधे कर बला सज्जाद ने नातवानी में भी बाधे कर बला
सज्जाद ने, परचम इस्लाम को ऊंचा किया सज्जाद ने। पाँव में है बेड़िया हाथों में हथकड़िया मगर, पाँव में है बेड़िया हाथों में हथकड़िया मगर, हर कदम पे शुक्र का सजदा किया सज्जाद ने। नातवानी में भी बाधे कर बला सज्जाद ने, परचम इस्लाम को ऊंचा किया सज्जाद ने। पाँव में है बेड़िया हाथों में हथकड़िया मगर, हर कदम पे शुक्र का सजदा किया सज्जाद ने। ये हवाए जुल्म की रुख को उलट कर रख दिया, ये हवाए जुल्म की रुख को उलट कर रख दिया। आबले पाँव के बोले क्या कहा सज्जाद ने, आबले पाँव के बोले क्या कहा सज्जाद ने। अब करबला से शाम तक जंजीर ये कहती रही, करबला से शाम तक जंजीर ये कहती रही, मकसद शब्बीर को बाकी रखा सज्जाद ने। आइए से चार मिसों के साथ जनाब ए बात जो अमीर साहब से गुजारिश करूँगा वो अपना कलाम पेश करें। एक और बाबा से बबंदारे सलवात पढ़ो। चार मिसरा बोले इस तौहीद के बतौर खास। उसने अमल से रब की मशीयत खरीद ली, उसने अमल से रब की मशीयत खरीद ली। और तकबीर पर अजानो अकामत खरीद ली, तकबीर पर अजानो अकामत खरीद ली। एक नारे सलावत पढ़ दें। तकबीर पर रजानो अकामत खरीद ली। तो तीसरा और चौथा मिसरा बता रहे खास कमर भाई। आशूर को हुसैन ने देखो की छा पढ़ी नमाज इबादत खरीद, ऐसी पढ़ी नमाज इबादत खरीद ली, ऐसी पढ़ी नमाज इबादत खरीद ली। एक नारे सलावत पढ़ दें जरा। मतलब तीन चार शेर बतौर खास। अब्बास की हैबत का यूं मक़दर में असर है, अब्बास की हैबत का यूं मक़दर में असर है। इधर है ना उधर है, और सरवर के आज़ा खाने में मिलता है सुख।
महसूस ये होता है कि एक नारे सलवार पढ़ दें जरा मक्तल में मचा देगा तबसुम से तबाही मक्तल में मचा देगा तबसुम से तबाही बेशीर के अंदर ये फकत खास हुनर है बेशीर के अंदर ये फकत खास हुनर है और हर कातिले जहरा को मिलेगी सजाए मौत हर कातिले जहरा को मिलेगी सजाए मौत महशर के रोज चाहे सहाबा ही अगर है महशर के रोज चाहे और आखिरी शेर बतौर खास नज़े के साथ तोड़ेगा जालिम तेरा गुरूर नज़े के साथ तोड़ेगा जालिम तेरा गुरूर मजबूत इतना शाह के अकबर का जिगर है मजबूत इतना शाह के अकबर का जिगर है ये थे जनाब एबाद जौनपुरी साहब जो बारगाह इमाम में मंजूम नजराना अकीदत पेश कर रहे थे एक मतलब दो तीन सर उसके बाद मौलाना अफरोज मेंबर होंगे कि हाथ मातम के लिए जिस दम उठाना चाहिए हाथ मातम के लिए जिस दम उठाना चाहिए हाथ मातम के लिए जिस दम उठाना चाहिए सर भी अपना सजदे हक में झुकाना चाहिए सर भी अपना सजदे हक में झुकाना चाहिए लाख तूफान सितम और खौफ खा सकते नहीं लाख तूफान सितम और खौफ खा सकते नहीं ऐसे होते हैं हुसैन ये बताना चाहिए ऐसे होते हैं हुसैन ये बताना चाहिए और असगर बसीर से पूछो बताएंगे वही असगर बसीर से पूछो बताएंगे वही किस जगह रोना कहाँ पर मुस्कुराना चाहिए किस जगह रोना कहाँ पर मुस्कुराना चाहिए आइए से चार मिसों के साथ में बहुत ही ज़्यादा बहुत राम के साथ गुजारिश करवा खतीब इनकलाब खतीब बेमिसाल खतीब अहले बैत हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली सलाम मौलाना सैयद अब्बास रिज़वी साहब की बिलस से कि वो है जिक्र फजल व मसाहिब फरमाए رحم الله من قرأ سورة الفاتحة ايه
حول ولا قوت الا باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علی یمس حض الجائب تجدہ عون اللقا فی النوائب کل حمی و غمی سین جلی بے عظمت کا یا اللہ و بے نبوت کا یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلوات بند و بے ولایت کا یا علی علیہ السلام یا علی علیہ السلام یا علی علیہ السلام ادرکنی صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا و شفینا و مولا مولانا ثقلین جد الحسن والحسین و ابی القاسم محمد والہ الطیبین الطاہرین و لعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی یوم الدین اما بعد فقط قال تبارک و تعالی فی کتاب المبین وہو اصدق الصادقین بسم اللہ الرحمن الرحیم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ وہم راکعون صلوات آپ حضرات سے گزارش ہے کہ خاندان زہرہ پر ایک بلند ترین صلوات پڑھیں عزتدارانوں ماتمدارانوں سرکار شہزادی آل عمران ظاہر ہے آپ کی پاکیزہ سماعت کی بارگاہ میں مجلس کو خطاب کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے کائنات کا پروردگار ارشاد فرما رہا ہے کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ وہم راکعون اے صاحبان ایمان تمہارا ولی میں ہوں اور میرا رسول ہے اور وہ ہے جو نماز کو قائم کرے اور حالت رکوع میں زکات دے صلوات پڑھ دے بر محمد والے عزیزان محترم اگر آپ میری طرف متوجہ رہیں گے تو شاید میں اپنی بات آپ کے ذہن عالیہ تک پہنچا سکوں ارشاد ہو رہا ہے کہ کون ولی ہے کا خدا ہے اور وہ ہے جو اس کا رسول ہے اور وہ ہے جو حالت رکوع میں زکات دے اور نماز کو قائم کرے عزیزان محترم پتہ کیسے چلے ہم نے کتابوں میں بھی پڑھا ہم نے کتابوں میں بھی بتایا مگر پتہ صرف ہمیں فرش اعضا سے چلے گا جب تک ہم فرش اعضا پر آئیں گے نہیں تب تک ہمیں پتہ نہیں چل پائے گا کہ حقیقت ہے کیا بہت توجہ مگر عزیزان محترم آج کے دور میں فرش اعضا پر آنے کا رویہ ہی بدل گیا تبدیل ہو گیا چینجنگ آ گئی کیوں کیونکہ فکر یہ ہو چکی ہے کہ فرش اعضا پر بہت توجہ کہ پروگرام بڑا ہے کہ چھوٹا ہے پروگرام کیسا ہے کون کرا رہا ہے بانی مجلس سے ہماری بنتی ہے کہ نہیں بنتی عزیزان محترم آج لوگ کہتے ہیں کہ خدا ہم سے راضی نہیں ہے لگ رہا ہے ہم سے کوئی خطائیں ہو رہی ہیں جب ہم اس کی بارگاہ میں جیسے آنے کا حق ہے ویسے آئیں گے نہیں تو وہ ہم سے کیسے راضی ہوگا ایک مثال کے ساتھ آپ کو بات واضح کر دوں کہ آج ہمارے بچوں میں ہے کہ بڑا خطیب آ رہا ہے تو چلو مجلس میں وہاں کیا بٹ رہا ہے کہا بڑا تبرک بڑھ رہا ہے چلو مجلس میں چلتے ہیں کہا وہ تاریخی شبے داری ہے بہت توجہ کہا چلو اس وجہ سے مجلس میں چلتے ہیں عزیزان محترم انصاف سے بتائیے نیت یہ ہوئی کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کے سامنے جا رہے ہیں حدیث پہ اعتماد ہے نا کہ فرش اعضا پر فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا آتی ہیں
और अहले बैत अलैहिस्सलाम आते हैं। आइए फर्शियाज़ अपन, मगर अकीदा ही यही चेंज हो चुका है। हम आते कब हैं? दुनियादारी के लिए, सवाब कम और दिखावा ज्यादा। बहुत तवज्जो, अगर कसम खुदा की हम सिर्फ सवाब के लिए आने लगे तो खुदा भी राजी रहेगा और अहले बैत भी राजी रहेंगे। जब तक हम अहले बैत को राजी नहीं कर सकते तब तक हम खुदा को नहीं राजी कर सकते। एक सलवात पढ़ दे बा मोहम्मद वाला। मगर आज फिक्र हो चुकी है कि फर्स्ट मजलिस पे तब चलेंगे जब मजलिस शुरू हो चुकी होगी। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, फर्स्ट मजलिस पे तब चलेंगे जब मजलिस शुरू हो चुकी है, जब मसीहा ख़त्म हो जाए, जब मौलाना मसायब पे पहुँच जाएं, जब नौहा का आखिरी बंद पढ़ने लगे अजीज़ान मोहतरम। बहुत तवज्जो, हमने कहा अभी इलेक्शन का दौर था, अब इलेक्शन का दौर आने लगा है। विधायकी वाले आएंगे, अपना प्रचार करेंगे और प्रचार करके किबला चले जाएंगे और कहेंगे कि स्कूल में इतने बजे मेरी रैली है, 9 बजे का टाइम दिया है, वहाँ आ जाना और वहाँ से हम भाषण देंगे। बहुत तवज्जो, हमने कहा अच्छा 9 बजे रैली है, कहाँ आ जाना। अब इंसाफ से बताइए, मोहल्ले का कौन बंदा होगा जो 9 बजे से पहले ना जाए। बहुत तवज्जो, हमने कहा किबला रैली तो 9 बजे है, आप 7 ही बजे क्यों जा रहे हैं? कहा विधायक जी ने बुलाया है, अब उनकी बारगाह में चलेंगे। हमने कहा अच्छा तो 9 बजे का ऐलान है तो 7 बजे क्यों? कहा इस वजह से कि मैं जाके पहली सीट पे बैठूं, पहली कुर्सी पे बैठूं, सबसे आगे बैठूं। हमने कहा इससे फायदा क्या होगा? कहा मौलाना साहब कैसी बात कर रहे हैं, फायदा ये होगा कि 5 साल आने वाले में हम अपना काम निकालेंगे उनसे। हमने कहा बहुत अच्छी बात कही आपने, मगर बुलाया है 9 बजे और आप 7 ही बजे हमको फोकस कर रहे हैं, फोर्स कर रहे हैं कि चलिए। कहा बात यह है, तब तक मजमा पहुंच जाएगा और हम पीछे हो जाएंगे, गोया विधायक की नजर हम पर नहीं पड़ेगी। बहुत तवज्जो, शायद वो हमसे नाराज हो जाए, शायद वो हमारी बात ना माने, कहेगा भीड़ में तुम तो सबसे पीछे थे। का कुछ काम करवाने के लिए टाइम से पहले जाया जाता है। हमने कहा बहुत अच्छा अकीदा है, जब एक दुनिया का बनाया हुआ विधायक 9 बजे बुलाता है तो हम 7 बजे से उसका वेट करते हैं, मगर शहजादी फर्श अदा पे 9 बजे बुलाती है, घरों से हम 10 बजे निकलते हैं। एक सलवात पढ़ दे बल मोहम्मद वाले। शहजादी, हदीस है कि जब तुम फर्श-ए-आज़ा बिछाते हो तो मैं सबसे पहले आ जाती हूँ। अज़ीज़ाने मोहतरम, इंसाफ से सोचिए कि हम इसको इंतजार करवा रहे हैं, कोई मलका कोई शहजादी, ये दुनिया की बनाई हुई मलका और शहजादी नहीं है बल्कि खुदा की बनाई हुई मलका और शहजादी। अल्लाह जाने कब किसकी नजर हम पर पड़ जाए मौला के, और हमारी दुनिया भी सवर जाए और आखिरत भी सवर जाए। अज़ीज़ाने मोहतरम, अगर अहले बैत अलैहिस्सलाम को सिर्फ अपना ही जिक्र करवाना होता तो कुरान काफ़ी थी, हदीस काफ़ी थी, हम जैसे और आप जैसे गुनाहगार बंदे से ना करवाता। मगर वो फर्श-ए-अज़ा और फर्श-ए-मजलिस को बिछा कर ये बताना चाहते हैं, देखो फर्श-ए-अज़ा उसका नाम है जहाँ जीने का सलीका भी मिलता है, इंसान भी मिलते हैं और इंसानियत भी मिलती है। एक सलवात पढ़ दे बल मोहम्मद वाले। चेंज कीजिए अपने अकीदों को, चेंज कीजिए अपने रूल्स को। हुसैन की मजलिस में आइए, इस अकीदे के साथ आइए कि खुदा मैं आपकी बारगाह में जा रहा हूँ, गोया आपकी निगाहें हम पर हैं मगर हमारी निगाहें आप पर नहीं हैं। मौला अगर कोई कोताही हो तो हमें माफ़ कीजिएगा। क्यों? इस वजह से कि कहीं अहले बैत अलैहिस्सलाम नहीं मिलते हैं सिर्फ फर्श-ए-अज़ा के सिवा, और यही फर्श-ए-अज़ा से आज हम दूरियां बनाए हैं। आते कब हैं? जब मजलिस शुरू हो जाती है। आते कब हैं?
जब सोस खान पढ़ चुकते हैं आते कब हैं जब नौह ख़त्म हो जाता है। अजीज़ान मोहतरम, बस आखिरी बात, उसके बाद अपने मौजू पर आ रहा हूँ कि वजह क्या है का मौलाना, सवाब तो मिल जाता है फर्श अदा पर आने का, बहुत तवज्जो, चाहे पाँच ही मिनट के लिए क्यों ना आ जाइए। हमने कहा हाँ सवाब तो मिल जाता है, मगर किबला सवाब के साथ जो फंड है वो नहीं मिलता। बहुत तवज्जो। कहा कैसे? हमने कहा कहीं खुदा ने भी ये चाह लिया कि हम आपको आखिरी वक्त में सही करेंगे तो न जाने हम क्या से क्या मन्नतें मानते रहे, मुरादें मानते रहे, खुदा ना खास्ता हम बीमार पड़ गए और हॉस्पिटल में एडमिट है, और जैसे अकीदा है कि नौहे खानी में पहुंचेंगे फर्श अज़ा पर सवाब मिल जाएगा, वही अकीदा हमारा रहा, तो खुदा ने भी ये अकीदा किया ठीक है, ये दुआएं मांग रहा है, ये मन्नतें मांग रहा है, ये वसीला दे, मगर उस वक्त तक ठीक करूंगा जब ये हालत इंतजार में पहुंच जाएगा। बहुत तवज्जो, मैं कुछ मैसेज देना चाहूं, उस वक्त ठीक करूंगा जब वो हालत इंतजार में पहुंच जाएगा, जब उसकी सांस अटकने लगेगी, जब वो मौत और जिंदगी के करीब होगा, मैं कहूंगा मौला इतना इंतजार क्यों? तो अजीजाने मोहतरम, जब इंसान मौत और जिंदगी के करीब होता है, न जाने अस्पतालों में, आईसीयू में न जाने कितने लाख रुपए खर्च कर चुका होता है, और मैं कहूंगा मौला जब इसे जिलाना था तो ये लाखों रुपए खर्च क्यों करवाया, पहले ही से जिंदगी दे देता। बहुत तवज्जो। जिनका अकीदा यह है कि फर्श अदा पर आएंगे तो सवाब के जरिए आएंगे, मगर चाहे पांच ही मिनट के लिए, अजीजान मोहतरम मैं कहूंगा जैसे लाखों रुपए देकर एक जिंदगी को बचाया गया है, खुदा भी जिला रहा है, तो आखिरी वक्त में वैसे ही हम शुरू से फर्श अदा पर ना कर न जाने कितने सवाबों से महरूम हो जाते हैं। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, न जाने कितने सवाबों से महरूम हो जाते हैं। तो आइए फर्श अज़ा पर वक्त का लिहाज रखिए, टाइम का लिहाज रखिए, ये सोच कर आइए ही ना कि ये मजलिस कौन करा रहे हैं, बच्चे करा रहे हैं कि बड़े कराए, देखो कि मजलिस शहजादी की हो रही है, मजलिस अहले बैत अलैहिस्सलाम की हो रही है। अज़ीज़ाने मोहतरम, अगर खुलूस से कुछ भी कर दिया जाए तो वो कबूल है, अगर दिखावे में सारा माल खर्च कर दिया जाए तो तब पर भी शायद वो कबूल ना होने वाला हो। एक सलवात पढ़ दे बड़ा मोहम्मद वाला, इन्नमा वलियुकुम अल्लाह व रसूलहू वल्लज़ीना आमनु लज़ीना युकीमून अस्सलात व युतून अज़्ज़कात व हुम राकिऊन। ऐ साहिबान ईमान, तुम्हारा वली मैं हूँ और मेरा रसूल है, और वो है जो नमाज को कायम करे और हालत रुकू में ज़कात दे। बहुत तवज्जो। वाकया सुनाई होगा इंशाल्लाह, नतीजा नया पेश करूँगा। ये शान किसकी आयत और किसके लिए नाजिल हुई आपको पता ही है, कब नाजिल हुई ये भी पता है, किस वक्त नाजिल हुई ये भी पता है, कहाँ नाजिल हुई ये भी पता है। अज़ीज़ान मोहतरम, अगर लफ्ज़ों को यूं बदल के कह दूं कि अली अलैहिस्सलाम की शान में ये आयत नाजिल हुई और अली अलैहिस्सलाम की शान में ये आयत आई, तो यही फिक्र काफी होगा कि जैसे दुनिया ने अली को पहचाना नहीं था, आयत के बाद पहचान गए थे, पहचान तो सब रहे थे मगर हकीकी माना में, जैसे मक्का मक्का था मगर रसूल खुदा आए तो मक्का मुकर्रमा हो गया, मदीना मदीना था अहले बैत अलैहिस्सलाम आए तो मदीना मुनव्वरा हो गया, नजफ नजफ था मगर वहां इमाम अली दफन हुए तो नजफ अशरफ हो गया, करबला करबला थी मगर इमाम हुसैन गए तो करबला मुअल्ला हो गया, मशहद मशहद था मगर जब से अली रज़ा अलैहिस्सलाम गए तो मशहद मुकद्दस हो गया। जो अहले बैत अलैहिस्सलाम जमीनों को बदल सकते हैं वो जमीनों को नहीं बदल सकते, जो अहले बैत अलैहिस्सलाम जमीनों को बदल सकते हैं वो जमीरों को नहीं बदल सकते, मगर शर्त यह है
कि आइए खुलूस की नियत से, आइए अहले बैत अलैहिस्सलाम के दर पर जैसे आने का हक है अजीजाने मोहतरम। क्यों? क्योंकि बहजत साहब कहते हैं कि जब भी तुम फर्श-ए-अज़ा पर जाया करो, ये ना देखा करो कि मजलिस को बच्चे करा रहे हैं या बड़े करा रहे हैं, बल्कि ये देखा करो कि हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम बुला रहे हैं। जाया करो तो ये कहा करो, कोई पूछे कहाँ जा रहे हो तो कहा करो मैं जन्नत में जा रहा हूँ, क्योंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम और फरिश्ते आते ही हैं जन्नत में। और जब मजलिस से आया करो तो कहा करो कि मैं करबला से आ रहा हूँ। बहुत तो जो कहूँगा कि फर्क क्या है जन्नत और करबला में, कहा जाया करो जन्नत में इस वजह से कि वहां पर अहले बैत अलैहिस्सलाम आते हैं, और आज जब आया करो करबला कहा करो क्योंकि करबला से इंसान नहीं बल्कि इंसानियत का दर्स मिलता है। और हम फर्श-ए-अज़ा से कुछ लेकर जाते हैं, दरे अहले बैत से कुछ हासिल करके जाते हैं, एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। से हम कुछ हासिल करके लेके जाते हैं और हम कुछ लेके जाते हैं अज़ीज़ाने मौतम। बस मैं वक्त अज़ान का टाइम होने वाला है, इंशाल्लाह अपनी बात जल्दी जल्दी आपके ज़हने आलिया तक पहुँचाना चाहता हूँ। यह आयत कब नाजिल हुई? तारीख में मिलता है कि यह आयत उस वक्त नाजिल हुई जब अली नमाज पढ़ रहे थे मस्जिद में, सारी उम्मत नमाज पढ़ रही थी और अली भी नमाज पढ़ रहे थे मस्जिद नबवी में। और एक साइल आता है, कहता है नमाजियों मैं खुदा का बंदा हूं, मुझे कुछ दे दो। बहुत तवज्जो, कुछ दे दो ताकि मेरा पेट भर जाए। तो सारे नमाजी नमाज पढ़ रहे थे, कोई जवाब ना मिला। फिर आवाज आई कि मैं खुदा का बंदा हूं, मैं भूखा हूं, मुझे कुछ चाहिए, मेरे पास एक टाइम के लिए खाने के लिए भी कुछ नहीं है, ऐ नमाजियों कुछ दे दो। मगर कुछ आवाज नहीं है। फिर तीसरी दफा यही वाक्य हुआ, कहा नमाजियों मैं भूखा हूं, मैं मिस्कीन हूं, मैं यतीम हूं, मुझे कुछ खाने को दे दो, मुझे कुछ दे दो ताकि मैं अपनी जिंदगी सवार जाऊं। कुछ आवाज नहीं आई और वो उठा और वहां से जाने की नियत किया। कहा खुदा गवाह है ना, मैं तेरी बारगाह से आया था, तेरी बारगाह के बंदों से मांगा और तेरी बारगाह के बंदों से खाली हाथ जा रहा हूं। तेरी बारगाह में जो बंदे थे वो मुझे कुछ नहीं दिया। हुज्जत तमाम करने के लिए उसने आखिरी बार कहा कि ऐ नमाजियों मुझे कुछ दे दो, मैं गरीब हूं, मैं मिस्कीन हूं, मैं फकीर हूं, मुझे कुछ चाहिए। अज़ीज़ाने मौतम जैसे ही ये कहा वैसे अली ने हालत रुकू में उंगलियों का इशारा किया, कहा ये अंगूठी लेके जा। अब अज़ीज़ाने मौतम वो बंदा आया नमाज की हालत में, अली को रुकू के आलम में अंगूठी लिया और चला गया। अब वो शख्स चला गया, अब आते हैं मस्जिद में रसूल खुदा, कहते हैं क्या इस नमाजियों में ये मजमे में किसी ने कुछ दिया? सोचने वालों ने कहा लगता है अली ने हालत रुकू में कुछ दे दिया और गोया नमाज टूट गई, शायद रसूल खुदा अली को डांटें, अली से गजबनाक हो। तो खैर उन्होंने कहा हाँ एक साहब हैं वो दिए। कहा कौन? कहा अली इब्ने अबी तालिब। कहा मुबारक हो अली अलैहिस्सलाम की शान में ये आयत नाजिल हुई है। कहा ए मुसलमानों तुम्हारा वली, तुम्हारा वली मैं हूँ और मेरा रसूल है, और वो है जो नमाज को कायम करे, जो हालत रुकू में ज़कात दे। अज़ीज़ाने मौतम अली ने हालत रुकू में ज़कात देकर
ये साबित कर दिया कि नबी के बाद जो भी खलीफा होगा वो इमाम अली अलैहिस्सलाम होगा। एक सलवात पढ़ दे बोल मोहम्मद वाले मोहम्मद। जो भी खलीफा होगा वो इमाम होगा। मैं कहूंगा मौला आपने साहिल को तीन मरतबा में ही क्यों ना दे दिया, पहले ही मरतबा में क्यों दे देते। अजब नहीं आवाज आती कि अगर मैं पहली मरतबा में दे देता तो शायद दुनिया ये बहाना कर देती कि मैं तो देने ही वाला था, मैं तो देने जा रहा था। गोया अली ने इशारा कर दिया और उसकी वजह से हम रुक गए। तो तीन बार दे के खुदा ने भी आजमा लिया और हमने भी आजमा लिया। अज़ीज़ान मोहतरम इसी वजह से कहा गया है अस्सलातु मेराजुल मोमिन, नमाज मोमिन के मेराज है। अज़ीज़ान मोहतरम आखिरी जुमला, नमाज मोमिन की मेराज है। कुछ लोगों ने लिखा है कि जिस्म तो जमीन पर था मगर रूह अर्श पे थी। बहुत तवज्जो, गोया जब उसने अर्श से मांगा, जब उसने खुदा से सवाल किया तब अली ने उसके बारगाह में दिया क्या था, अस्सलातो मेराजुल मोमिन, नमाज मोमिन की मेराज है। गोया अली मेराज के आलम पे थे, गोया अली खुदा के बारगाह में थे। मैं कहूंगा ये हदीस किसकी है, रसूल खुदा की, किसके लिए, का मोमिनों के लिए, का क्या हदीस है, का अस्सलातो मेराजुल मोमिन, नमाज मोमिन की मेराज है। अजीजान मोहतम जब मोमिन की नमाज का आलम यह है कि उसकी नमाज का हुक्म मेराज हो सकता है, तो अमीरुल मोमिनीन की नमाज का आलम क्या होगा। एक सलवात पढ़ दे बोल मोहम्मद वाले में। तो अमीरुल मोमिनीन की नमाज का आलम क्या होगा। बस दामने वक्त में गुंजाइश नहीं है और वक्त अजान होने वाला है। आइए फर्श अज़ा पर और दीन को समझिए और इस्लाम को समझिए। अगर दो महीना आठ दिन हम आते रहे और वाह वाह करके चले गए, अगर अपने नफ्स में कुछ टटोला नहीं, कुछ ढंडोला नहीं, कुछ दिखाया नहीं, अगर हमारा नफ्स वैसा ही का वैसा ही रहा, अगर कोई तब्दीली नहीं आई, तो समझ जाइएगा कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की निगाह के सामने हम थे। बहुत तवज्जो, हदीस पर अकीदा है ना कि अहले बैत अलैहिस्सलाम फर्श अज़ा पर आते हैं। अहले बैत अलैहिस्सलाम के सामने हम थे, खुदाया हमसे क्या गुनाह हो गई कि उसने हमें हमारे ईमान में, हमारे नफ्स में, हमारे रूह में, हमारे जिस्म में कोई तब्दीली नहीं लाई। अजीजान मोहतरम मगर तब्दीली तभी आएगी जब हम और आप खुद अपने आप को चेंज करने के लिए, अपने आप को तब्दील करने के लिए एक कदम आगे बढ़ाएंगे, तो हौसला अहले बैत अलैहिस्सलाम देंगे। एक और सलवात पढ़ दे बोल मोहम्मद वाले। ऐसा ना हो कि हमारे मेजाज से कोई आए ना आए, कोई आने वाला हो ना आने वाला हो। अजीजान मोहतरम, हुसैन ने एक दिन की मोहलत मांगी थी, नौ मुहर्रम को तीरों की बारिश हो गई थी, मगर हुसैन ने कहा अब्बास एक दिन की मोहलत दे दो, उनसे कह दो कि एक दिन की हमें मोहलत दे दें ताकि हम हुज्जत तमाम कर दें, जो आने वाला है आ जाए और जो जाने वाला है चला जाए। तारीख आपके सामने है कि एक दिन में न जाने कितने लोग आए मगर जाने वाला कोई। क्यों? क्योंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम का दर ऐसा है कि जो एक बार आ जाता है वो खुलूस की नीयत से आता है। अज़ीज़ाने मोहतरम, हुसैन ने तो यही कहा था, देखो तुम करबला के मैदान में आए हो, कोई जिंदा नहीं जाएगा। कहा मौला ये ज़िंदगी क्या है, ये ज़िंदगी कुछ नहीं है, अगर आपका, अगर आपका अकीदा, अगर आपका हाथ हम पर पड़ गया तो हमारी दुनिया भी आबाद हो जाएगी, हमारी आखिरत भी आबाद हो जाएगी। अज़ीज़ान मोहतरम, यही कहा था आने वालों ने कि मौला हम आए हैं तो हम यहाँ से ज़िंदगी ले के नहीं बल्कि शहादत ले के जाएँगे। अज़ीज़ान मोहतरम, ईमान ऐसा हो कि ज़बानी ना हो कि हम करबला में होते तो ये कहते ये कहते ये कहते, मगर नहीं बल्कि अपने दौर में देखिए, कहीं किसी पर जुल्म हो रहा है तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाइए, किसी पर जुल्म हो रहा है तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाइए। अज़ीज़ान मोहतरम, क्योंकि करबला हमें हक सिखाती है। करबला यजीद क्यों आया था, ताकि वो हलाल को हराम में तब्दील करे और हराम को हलाल में तब्दील करे। हुसैन अलैहिस्सलाम इसी को पस्त करने के लिए आए थे, इसी को ख़त्म करने के लिए आए थे। हज़ारों आग लगी थी तेरे बुतुल पर और शोले पहुँचे थे करबला तक।
क्यों, वजह क्या थी? वजह यही थी कि हक और बातिल की लड़ाई थी अजीजा ने मोहतम। वो चाह रहा था कि हुसैन हुसैन का दीन ख़त्म हो जाए, हुसैन इस दुनिया से चले जाए, मगर अजीज़ान मोहतम जो हक पे रहता है ना तो वो मिटा है ना मिटेगा और ना मिटने वाला है। अजीज़ान मोहतम हम तो अहले बैत अलैहिस्सलाम पर रो चुके, हम तो अकबर पर रो चुके, हम तो कासिम पर रो चुके। हम कहेंगे मौला आप तो 10 मुहर्रम को शहीद हो गए, आप 2 मुहर्रम को करबला में आए थे और 10 मुहर्रम को शहीद हो गए, आपका इम्तहान ख़त्म हो गया मौला। मगर कोई सकीना से पूछे, कोई ज़ैनब से पूछे, कोई सज्जाद से पूछे कि उनके ऊपर कितने जुल्म हुए हैं मौला। मैं एक जुमला कहूँगा, ज़्यादा मसाइब पढ़ने वाली चीज़ नहीं है बल्कि मसाइब तसव्वुर करने वाली चीज़ है। ज़्यादा आपने सुना है ना मजलिसों में, 10 मुहर्रम को तो ज़रूर सुने होंगे कि जब इमाम हुसैन मौला सज्जाद से मिलने गए हैं तो वो अपने बाबा की तज़ीम के लिए उठ ना सके थे, बिस्तर से वो उठ ना सके थे, इतने बीमार थे। वो कौन सा दिन था? वो 10 मुहर्रम 61 हिजरी जुमे का दिन था। इतने बीमार थे कि अपने बाबा की तज़ीम के लिए उठ ना सके, मगर 11 मुहर्रम 61 हिजरी को सज्जाद ऐसे थे जैसे उनके गाल में, जैसे उनके हाथ में हथकड़ियां पड़ी थी, पैरों में बेड़ियां पड़ी थी, अरे गर्दनों में लंगर थे तौते। हाँ ज़रा हो, जब मेरा इमाम चलता था तो ऐसा लगता था कोई कैदी चल रहा है, मगर जब वो गर्दन उठाना चाहते थे तो वो खील इतनी ज़बरदस्त होती थी कि मेरे सज्जाद को मेरे इमाम को अज़ियत देती थी। जज़ाकुमुल खैर अल जज़ा। हाँ ज़दारो आपकी आवाज़ें गिरिया में तब्दील हो चुकी। बस एक जुमला कहना चाहता हूँ कि सज्जाद एक मरतबा सकीना कहती है, अरे भैया ये प्यास का गलबा है मुझे मार डालेगी, ये प्यास का गलबा है मुझे मार डालेगी। अज़ीज़ान मोहतम जुमला सुनिएगा, सकीना को एक ऊँट पे बिठाया था, अरे उस ऊँट पे बिठाया नहीं था बल्कि लेटाया था। लटाया कैसे था? अरे सारी रस्सियों को सकीना की पीठ और पेट से बांध दिया था। मक्तल लिखता है कि जब सकीना को ऊंट से उतारा गया है तो ऐसा ऊंट का आलम था कि खून से ऊंट के पेट भीग चुकी थी। अरे सज्जाद तड़प के कहते हैं, अरे मुसलमानों तुम्हारे घर में कोई बच्ची नहीं है क्या? मुसलमानों तुम्हारे घर में कोई बच्ची नहीं है क्या जो बच्ची पर रहम नहीं कर रहा? ज़दारो सकीना कहती है, भैया बहुत प्यासी हूँ, शिकवा ना करती मगर प्यास की आखिरी हद है। का ठीक है बहन, मैं हुज्जत तमाम करता हूँ। मुखातिब हुए लश्कर से, कहा एक घुट पानी दे दो, मैं अपनी बहन को पानी दे दूँ। अज़ीज़ान मोहतम आखिरी जुमला, क्या देखा कि एक लश्कर का सिपाही उठा, मशकीज़ा लिया, पानी लिया और पानी अपने पीछे पीछे कई लोगों को लाने के लिए बढ़ाया। सकीना समझ गई कि शायद हम पर रहम खा गया, हमारे साथ हमारी भूभियों को भी पानी दे क्योंकि पानी ज़्यादा था। ज़िदाने मौतम हमारे भाई को भी पानी दे। अरे सकीना ने क्या देखा, पानी हम मांगे थे, अरे वो अपने साथियों को पिलाने लगा। सकीना कहती है शायद वो अपने साथियों को पिला ले फिर वो मुझे पानी दे। क्या देखा, जब साथी सैलाब हो चुके थे अरे उसे अपने जानवरों को पिलाना शुरू कर दिया। सकीना तड़प के कहती है, अरे बाबा आपकी बेटी प्यासी है, पानी का सवाल किया पानी ना मिला। एक मरतबा सकीना सोचती है कि जानवर तो बेजुबान होते हैं, शायद जो पानी बचेगा जानवर के बाद मुझे देगा जालिम। एक मरतबा जालिम आगे बढ़ा, मशकीना उठाया, सकीना ने देखा सारे जानवर सैलाब हो चुके, अब ये हमारे पास आ रहा है हमें पानी देगा। अज़ीज़ान मोहतम मक्तल ने अजीब जुमला लिखा, अरे सकीना के पास आया मशको लट दिया। अरे सकीना तड़प गई, एक मरतबा कहती है, अरे बाबा अब पता चला ये यतीमी किसे कहते हैं।
چچا آپ کی سکینہ مل جائے گی مگر پانی کا سوال نہ کرے گی انا للہ و انا الیہ راجعون ماتم حسین ले जियो। मुझे ले जाओ। तुम ऊपर देख, ऊपर देख।